अरे कहाँ आना है, जल्दी बताओ। अबे तेरे घर के पीछे खड़ा हूँ, जल्दी आ। अरे यहाँ पे तुमने मुझे क्यों बुला लिया? यहाँ पे मेरी चाची रहती है। चलो निकलो अब जल्दी यहाँ से। हाँ, यहाँ पे अब फाइनली हमें कोई नहीं देखेगा। नहीं, सामने मेरे चाचा का घर है। ओ चाचा बाहर ही खड़े, जल्दी चल यहाँ से। हाँ, यहाँ पे अब हमें कोई नहीं देखेगा। हाँ। अरे ये तो मेरी भतीजी है। Oh no! बेटा तू यहाँ क्या कर रही है और ये कौन है? तू यहाँ क्या कर रहा है? और ये कौन है? चाचा ये मेरी गर्लफ्रेंड। चाचा पहले ये बताओ ये कौन है? चाची ये कौन है ये सब क्या देखना पड़ रहा है? बेटा हम लोगों ने तुमको नहीं देखा। हाँ, नहीं देखा नहीं ना? देखा। नहीं देखा नहीं। हम दोनों ने भी तुम दोनों को नहीं देखा। ये गड़बड़ है बाबा।